हेलो दोस्तों, रूप ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम खांसी का घरेलू इलाज करने के विषय में चर्चा करते हैं। खांसी का घरेलू इलाज करने के लिए शहद, अदरक, हल्दी वाला दूध और नमक के गरारे जैसे कई उपाय आजमा सकते हैं। इसके अलावा गर्म पानी में शहद मिलाकर पीने या अदरक की चाय बनाने से भी आराम मिलता है। भाप लेना और अजवाइन की चाय पीना भी फायदेमंद हो सकता है। आइए इस विषय में विस्तार से चर्चा करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर भी प्रेस कर लें ताकि नए आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शहद और गर्म पानी। शहद गले को आराम देता है और इसे गर्म पानी में मिलाकर पीने से खांसी में राहत मिलती है। अदरक। अदरक को चबाने या अदरक का रस शहद के साथ मिलाकर लेने से खांसी में आराम मिलता है। आप अदरक को उबालकर उसका काढ़ा भी बना सकते हैं। हल्दी वाला दूध। हल्दी में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, इसलिए गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीना फायदेमंद हो सकता है। नमक का गरारा। दोस्तों, गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारे करने से गले की खराश और खांसी में आराम मिलता है। भाप लेना। गर्म पानी की भाप लेने से श्वसन मार्ग खुलता है और बलगम आसानी से निकल जाता है। अजवाइन। अजवाइन को चाय में डालकर पीने से खांसी में आराम मिलता है क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। मुलहटी। मुलहटी की तासीर ठंडी होती है। मुलहटी की डंडी चूसने या मुलहटी के चूर्ण का सेवन करने से खांसी में राहत मिलती है। प्याज का रस। प्याज के रस में शहद मिलाकर लेने से खांसी में आराम मिलता है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से मिली जानकारी आपके बड़े काम की होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।